सर सर द मिस्ट टर्न्स द लाइट मॉर्निंग टेक्स ओवर द नाइट अनदर ब्यूटिफुल डे इज डॉनिंग इट्स टाइम टू विश यू ऑल अ वेरी गुड मॉर्निंग एट द आउटसेट आई एक्सटेंड माय हार्टी वेलकम टू ऑनरेबल चीफ गेस्ट ब्रिगेडियर के एस नारायणन सर 97 आरटी ब्रिगेड एंड चेयरमैन विद्यालय मैनेजमेंट कमेटी The First Lady of the Cantonment Aurangabad, Mrs. Narayanan, the distinguished Vidyalaya Management Committee members and dignitaries, esteemed invitees, respected parents, and dear students. We are very glad today that our chief guest, Brigadier K.S. Narayanan sir, has spared his valuable time and accepted the invitation. A very glad welcome we bring to you. Filled with desires, hopes, and dreams on this day of festival of sports. Our chief guest, Brigadier K.S. Narayanan sir, is one of the men who stand as a shield to the whole nation and have devoted their lives for the welfare, protection, and upliftment of every Indian by sacrificing their own happiness and comforts. I request the school head girl and head boy to felicitate our chief guest with a badge and cap. Sir. Is being felicitated by the school captain girls Prerna with a badge and a cap. Special guest of today, the nominee chairman. The school captain boys felicitating the guests with a badge and the cap. Principal Anil Yadav sir is also being felicitated. Vice principal Srimati Mamata Rani, being presented the badge and the cap. Headmaster sir, Mr. Prakash Vagmare. To please present the sapling to the guest of honor. Thank you, ma'am. I now request Principal sir to please present the sapling to the nominee chairman, sir. Thank you, sir and madam, for accepting this symbolic sapling. Now I request our principal sir to accord a warm welcome with his welcome speech. Principal Mr. Anil Yadav sir, please.
बहुत ही खुशी का विषय है। हम केंद्रीय विद्यालय औरंगाबाद छावनी के सभी सदस्य आज हृदय से प्रफुल्लित है, प्रसन्न है, क्योंकि हम आज 29th एनुअल स्पोर्ट डे स्कूल में मना रहे हैं। खुशी और भी हो जाती है जब ये कार्यक्रम बड़े ही उत्साह के साथ दो वर्षों के अंतराल के बाद शुरू हो रहा है पुनः। उससे भी अधिक प्रसन्नता तब होती है जब हमारे समक्ष हमारे मुख्य अतिथि ब्रिगेडियर श्री के एस नारायणन चीफ गेस्ट के रूप में हमारे कार्यक्रम की शोभा बनाने के लिए आते हैं। उससे भी और प्रसन्नता बढ़ जाती है जब हमारे समक्ष स्पेशल गेस्ट के रूप में मिसेस अनिता एस नारायणन चेयरपर्सन FWO हमारे आग्रह को स्वीकार करती हैं और हमारे साथ अपना बहुमूल्य समय देती हैं। उसी खुशी पल में हमारे साथ लेजर अग्निवेश सिंह हमसे जुड़ते हैं जो कि नॉमिनी चेयरमैन हैं विद्यालय के, और हमारे साथ आमंत्रित BMC के सभी सदस्य आए हुए पेरेंट्स और हमारे प्यारे बच्चों, आज के इस पावन पद पर मैं हृदय से इन सभी अतिथियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। निश्चित तौर पर इनकी गरिमामय उपस्थिति हमारे और हमारे बच्चों के उत्साह को बढ़ाने में भरपूर सहयोग करेगी। तो आज इस प्रांगण में मैं एक बार पुनः हृदय की अनंत गहराइयों से मैं स्वयं अनिल यादव प्रचार केंद्रीय विद्यालय, हमारे सभी स्टाफगण, हमारे प्यारे बच्चे, इन सभी अतिथियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। धन्यवाद। Thank you, sir. Sports Day is much awaited event of the year. It fills the air with excitement, thrill, and exhilaration. Participants look confident to fetch victory and credit to their account. Enthusiasm of students has reached its zenith. The sprawling playground is wearing a festive look. The students are all decked up and eager to display their talents in sporting events. So now I would request our chief guest, sir, to please unfurl the national sports flag, our school sports flag. May I request principal and vice principal ma'am to please escort our chief guest. The celebration is now being kicked up to an impressive start by the march past. Excellent! Dhanyavaad! Dhanyavaad! Tirandamak! Bhagamthumak! Samrasak! Takchan! The march past, led by the school captain boys, all the house captains carry their respective flags with their groups, their marks.
की अभी एक दूसरे के स्टूडेंट हैं। लाल रंग स्वतंत्रता का और शौर्यता का प्रतीक है जो अभी सदन से बच्चे अभी यहाँ के मंच से पास हुए हैं। एज पार्टिसिपेंट्स आर पासिंग बाय सेक्रेटरी प्रोग्राम to sustain persistent power, a will power to face the challenges. This torch enlightens such boundless feelings within the mind and body of every sports person
with utmost genuine sportsman spirit. Vidalaya Vishya! Sartha! Vishya! सभी नेक्स्ट प्लेयर्स और इंटरनल प्लेयर्स स्टार्ट देखिए दौड़ना है स्टार्ट सो नाउ वी विल विटनेस द हाईएस्ट मोमेंट दीज आर आवर नेशनल प्लेयर्स रिद्धि जायसवाल शी इज लीडिंग द बैटर सो आई वुड लाइक टू टेल दैट रिद्धि जायसवाल शी इज हैविंग She is an international bronze medalist in acrobatic gymnastics. She has participated in various national and international events and has gained the gold medal and various silver medals. In artistic gymnastics at regional level, gold medalist, feminine gymnastics is skilled. Now I request our friend, our chief guest to please. Enlighten the torch Thank you, sir. These national players, their competent performances help them to sense the lucrative positions, to secure the lucrative positions. Houses. Give me serenity to accept the things I cannot change. But courage to change the things I can. And to know the difference between them, the wisdom should be imparted. All the participants of for please can with his able and valuable guidance may I request the honorable to please address the august guest
honorable principal, vice principal, teachers, parents and lovely students. ये आज मेरे लिए बहुत ही गर्व का दिन है कि मैं यहाँ पे इस इवेंट के लिए आया हूँ. करीबन 30-35 साल पहले मैं भी केवी का स्टूडेंट होता था, तो जो आज मैं हूँ काफ़ी कुछ उसका वो मैं जो है उसके लिए केवी को और केवी की जो शिक्षा है उसको मानता हूँ कि मैं आज जो बना हूँ मेरे गुरुओं की कृपा थी. तो मैं भी आशा करता हूँ कि सारे बच्चे अपने स्टूडेंट से जो स्टूडेंट लाइफ में अच्छी चीज़ें हैं अपने गुरुओं से सीखें. और आज विजय दिवस है जो कि हमारे देश के लिए बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट दिन है, तो आज के दिन में ये इवेंट, तो ऑल द बेस्ट टू ऑल द स्टूडेंट्स, डू वेल. I also request you, sir, to please declare the meet open officially. I declare the annual sports meet 2022-23 open. Madam, our guest of honor, our vice principal, ma'am. Sir. Sir. Request to release the balloons. Marvelous. It's a visual feat to be seen, to be believed. 29 balloons symbolizing our 29th annual sports day, spreading the message of goodwill, harmony, and always to rise higher and higher. Every particle in air is filled with joy and merriment. We are soon going to see the adrenaline reaching through our bodies, the competitive spirit to a greater height, happy cheers, the joys of winning and pride of giving our best. The first call for the first event of under 19 relay race for the boys. The participants, please reach to your starting point. I request all the track judges also to please be and take their positions. Now enough with the protocols already. Let's actually let this ball in the court. Let's see who will be the front runner and who will drop the ball. We don't want to take much time so that our future PT Usha, Inabar, then Deepa, Mary Kom, they can get to their business. This is the first call for the relay race. Put your hands together for Kendriya Vidyalaya Aurangabad Annual Sports Meet. Put your hands together. Hip hip, hooray! Hip hip, hip hip. So now get set and go. Let's show that we are really very energetic Kevians and show our tip to toe energy. और ये हुआ बंगर सर का इशारा. और जो चारों सदन के जो छात्र हैं वो दौड़ रहे हैं, बैठे हैं अपना हाथ में लिए. बहुत ही सुंदर प्रदर्शन, सभी तालियों से बच्चों का हौसला बढ़ाइए. बहुत ही सुंदर अपना जोर और उमंग अपना आगे बढ़िए. अभी आपका प्रतिभा
माननीय शिवाजी सदन बहुत अच्छे बहुत बढ़िया काफी अंतर के साथ शिवानी सदन अभी भी लोग आगे हैं। पार्थ शिंदे शिवाजी सदन के बहुत ही सुंदर तरीके से शिवाजी सदन ने अपना प्रदर्शन किया है। हार जीत कोई मायने नहीं रखती है, प्रतियोगिता में सम्मिलित होना ही बहुत बड़े सम्मान की और शौर्य की बात होती है। इन छात्रों के लिए एक बार जोरदार तालियों से इनका अभिनंदन कर दीजिए। बहुत ही सुंदर तरीके से ये रेस हुई, शिवाजी सदन ने बहुत ही सुंदर प्रदर्शन किया, इसलिए उनका बहुत बहुत अभिनंदन। सभी उपस्थित अभिभावक छात्र छात्राओं से भी निवेदन है कि तालियों के साथ इन बच्चों को अभिनंदन कीजिए, उनका हौसला बढ़ाइए। जी बिल्कुल सही, खेल दिवस की सुविधा है, आओ खेल की बात करें, खेल से क्या क्या लाभ हो सकते हैं उन पर जरा विचार करें। निश्चित तौर पर खेल जो है हमारे जीवन में अनन्य स्थान रखता है और इसी वजह से विद्यालय में खेल दिवस का आयोजन किया गया है। अब यहाँ पर स्टार्टिंग पॉइंट से प्राइमरी के छोटे छोटे नन्हे मुन्ने छात्र ट्रैक रेस की तैयारी करते हुए जिससे तो सभी ने हारना भी सीख लो, हार कर जिंदगी को संवारना भी सीख लो, हार कर जीतना भी एक अलग ही कला है, कभी कभी इसमें भी जिंदगी का मजा है। तो जो बच्चे जो भी फोर्थ पोजिशन पर आए थे रिले रेस में, वो अपना आत्मविश्वास हरगिज न खोए, वो मतलब स्टार्टिंग पॉइंट पे हमारे प्राथमिक कक्षा के छात्र अपने आप को घोड़े में बांध कर भागेंगे, जो निश्चित रूप से बड़ा मुश्किल काम है। हौसले की तरफ में कोशिश का वो तीर जिंदा रख, हार जाता है दूसरी में सब कुछ, मगर फिर जीतने की उम्मीद जिंदा रख। बंकर सर निर्देश देते हुए और ये प्रतियोगिता प्रारंभ हो गई है। हम देख रहे हैं कि छात्र अपना संतुलन बनाते हुए महानता गिरने में नहीं बल्कि हर बार उठ खड़े होने में है। शाबाश बच्चे, बहुत अच्छे, बहुत हार मत मानिए, छोटे छोटे में पैर डाल लीजिए और चलिए बेटा, बहुत बढ़िया। देखिए बेटा, मंजिल मिले ना मिले ये तो मुकद्दर की बात है, लेकिन हम कोशिश भी ना करें भाई ये तो गलत बात है। और ये हमारे बच्चे पूरी तरह से कोशिश में जुटे हुए हैं कि वे वैक्सीनेशन पॉइंट है उसको टच करें। अपने आप को बांध कर आगे बढ़ना बहुत मुश्किल काम है, जो ये छोटे छोटे बच्चे यहाँ पे हमारे सामने करके दिखा रहे हैं। जी आपने बिल्कुल सही कहा, अपने आप को बांध कर दौड़ना इतना आसान नहीं है, और अगर पैर इकट्ठा लेकर चल रहे हैं और घोड़े भी हैं साथ में तो ये काफी कठिन हो जाता है। द्वितीय पाली के छात्र आपके समक्ष खड़े हैं घोड़ा दौड़ के लिए, और हम देख पा रहे हैं कि छात्रों में उत्साह बड़ा अद्वितीय उत्साह दिखाई दे रहा है। आप अच्छे, आप लोग अपने कदमों को लहराने न दें, अपने इरादों को डगमगाने ही दें, बिल्कुल न डगमगाने दें। बंकर सर समझाते हुए सर और मैडम, ये द्वितीय पाली के बच्चों की
चुनौतियाँ हैं और चुनौतियाँ ही जिंदगी को रोमांचक बनाती हैं। विपरीत
टूट जाते हैं तो कुछ रिकॉर्ड तोड़ देते हैं, और हमारे यहाँ के बच्चे इतने उत्साहित हैं कि जरूर ये कुछ ना कुछ अपना रिकॉर्ड बनाएंगे और पूरा पुराना रिकॉर्ड जो है वो तोड़ेंगे। बनता है कि कितना जोश है उनके सभी के आंखों में दिख रहा है कि मैं ही जीत जाऊं, लेकिन खेल में हारना जीतना महत्वपूर्ण नहीं होता, खेल में सम्मिलित होना भी बहुत जरूरी है। वह खिलाड़ी कभी मात नहीं खाता, वह खिलाड़ी कभी मात नहीं खाता जो खुद को भरोसा बनाए रखता है। भले आप कहा हो लेकिन कल की जीत की उम्मीदें उनमें जगह रखती है। मानव जीवन सीढ़ी के उतार चढ़ाव के समान है, हमारा हर कदम
यह संदेश देता है कि जीवन में सफलता धीरे धीरे अर्जित की जाती है और शिखर तक पहुंचने के लिए हर कदम का अपना योगदान है। जो बच्ची अपनी स्वस्थ पोजिशन के पर खड़ी है वो निश्चित रूप से बहुत अच्छा फील कर रहे होंगे। लेकिन जिसके माध्यम से मैडम ने अपनी घर बनाई है संभव है जी। के अपने कार्य के द्वारा वो अपने घर बना सकते हैं और क्या अतिथि हो रहे हैं उन्हें मेडल पहनाकर सम्मानित कर रहे हैं। मैडम श्रीमती अनिता नारायणन जी बहुत ही सुंदर तरीके से सभी से अनुरोध है की तालियां बजनी चाहिए। इन छात्रों का हौसला अफजाई कीजिए। तालियों की गूंज पूरे मैदान पर आपके सुनाई देनी चाहिए। मुख्य अतिथि महोदय ने इन छात्रों को सम्मानित किया। वृंदा जप्ति और निशिता ये मेरा पल रवाने में कैद हो रहा है। निश्चित तौर पर बच्चों के जीवन में जब कभी इस छाया चित्र को देखेंगे वो तो उत्साह का वर्धन होगा। साइक्लिस्ट के जो विनर्स हैं विशान सुशांत और विराट इन चार्जेस से रिक्वेस्ट है कि इन बच्चों को कृपया विक्ट्री स्टैंड पर के पास भेजने का खर्च करें। आज के मुख्य अतिथि महोदय इन छात्रों को सम्मानित कर रहे हैं। शिवाजी सदन का छात्र आज के मुख्य अतिथि श्री के एस नारायणन जी चेयरमैन केंद्रीय विद्यालय संगठन औरंगाबाद। बच्चों में जो जोश उमंग जो दिख रहा है बहुत ही काबिले तारीफ है। अपने प्रदर्शन के द्वारा उन्होंने जो स्थान प्राप्त किया महत्वपूर्ण है। ये आपने बिल्कुल सही कहा चेहरे की मुस्कान बना देता है कि अफसारा क्या है। इन छात्रों के चेहरे की चमक चमक निश्चित तौर पर बता रहे हैं कि उन्हें कितना आनंद प्राप्त हो रहा है। माननीय कार्य मध्य होते हुए भी विद्यालय के लिए जो समय निकाला इसलिए अतिथि महोदय का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच। हमें हमारे बच्चों आए शारीरिक क्षमता के साथ साथ
संतुलन की भी परीक्षा लेने वाली है। खेल शिक्षक बच्चों को मार्गदर्शन कर रहे हैं, तुरंत शिक्षकों में ये दौड़ आरंभ होगी। बच्चों के अंदर खेल भावना वाले स्पष्ट से नजर आ रही है। अभिभावक कृपया अपने अपने स्थान पर बैठ जाएं।
बहुत ही सुंदर प्रस्तुति, स्वागत है आपका। सभी अभिभावक हमारे लिए एक अतिथि है और आपके सामने आपका स्वागत करना हमारा परम कर्तव्य है। इसके बाद तुरंत योगा आरंभ होगा। बच्चे में छोटे छोटे दिखने में मैडम छोटे हैं, लेकिन उनके अंदर जो जोश है वो हमें उनके चेहरे से नजर आ रहा है। बिल्कुल सही कहा आपने, योग जीवन का आधार है, योग जीवन का सार है। योग से ही जीवन में हम जो है स्वस्थ तंदुरुस्त और एक उत्साह हमारे मन में संचालित होता है। और ये छोटे छोटे बच्चे आगे अपना योग प्रदर्शन करने जा रहे हैं। वेदों में जिक्र किया योग वो अनमोल है, योग मन का अमन है, योग शारीरिक ज्ञान है। रोग पर आए नहीं आपने देखा है।
कम कर चुके हैं। कुछ शब्द नहीं है इन बच्चों ने जो यहाँ पे प्रदर्शन किया, जिसमें छोटे छोटे बच्चे भी कितने उत्साह के साथ जा रहे हैं। बच्चे एक बार जोरदार तालियां इन सब बच्चों के लिए जिन्होंने अपना जो लचीलापन है, जो फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए बॉडी में, उसको यहाँ पे उन्होंने प्रदर्शन किया है। ये आपने बिल्कुल सही कहा, शरीर में लचीलापन जो है महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, और अगर लचीलापन अगर शरीर में नहीं है तो निश्चित तौर पर ये हमें बनकर सर अब
एक छोटा सर्कल बनाया जा रहा है। जी हाँ, किसी दायरे में रहते हुए ये बिल्कुल ऐसे ही है, जैसे जैसे हम संघर्षों से जूझते जाते हैं, संघर्ष और छोटे छोटे होते चले जाते हैं, और जितना ज्यादा हम संघर्ष करते हैं तो संघर्ष धीरे धीरे खत्म होता चला जाता है और हम विजेता की तरफ बढ़ते चलते हैं। जी, अब ये हमारे मन की भाइयों से तीन प्रतिभागी हैं जो फोर्थ सेकंड और थर्ड के लिए थर्ड। और मजेदार बात यह है कि जो सबसे बड़ा खिलाड़ी था उसको ही बाहर कर दिया गया है। अशोक भगवान की जो छात्र है और यहाँ पर एक विजेता हमें मिल चुका है मंच के दाएं तरफ की प्रतियोगिता में। कांटे के टक्कर है हमारे मंच के बाईं ओर के प्रतियोगी। देख पा रहे हैं कि अशोका सदन की छात्रा इस जगह पर विजेत हो चुकी है। बधाई, बहुत बहुत बधाई। और यहाँ पर अभी जो है सर्कल को और छोटा किया जा रहा है। किरण बुधवत सर और नम्रता मैडम उनको कम से कम सीमित स्थान पे दायरे में मौके का फायदा उठाया। मौका देख के उसने चौका मारा नहीं कह सकते हम प्रतिभागी के बलून पर, और उसको द्वितीय स्थान पर आने के बाध्य किया और खुद उन्होंने प्राप्त किया अपना प्रथम स्थान। बिल्कुल सही कहा आपने, इसमें भी एक सबक है
जिम्मेदारियों को फील्ड पर लेकर ही दौड़ना पड़ता है और इसी तरह जिंदगी जी हाँ और मुस्कुराते हुए वो भी हमें मुस्कुराते हुए रहना है। हमारी जो भी परेशानियां हैं उनको अपने पीठ पर लाने रहे मगर अपने चेहरे पर न आने दें। इन बच्चों के चेहरों से जो भाव है उनमें जो जोश है जो मुस्कुराहट के साथ वो अपनी इस मुसीबत को कह लीजिए या जो भी बाधा है या जो बोझ है उसको जो सहकर आगे बढ़ रहे हैं वो निश्चित रूप से पागल उतारी है। और शाबाश बेटे बेटे आप अपनी रेस पूरी कीजिए। आप रेस अधूरी मत छोड़िए बेटा आप अपनी रेस अधूरी मत छोड़िए। आपको अपनी रेस जो है वो पूरी करनी है बेटे रेस पूरी कीजिए। बहुत ही भरोसा खुद पर रखो तो ताकत बन जाती है और दूसरों पर रखो तो कमजोरी बन जाती है। बच्चे छोटे होते हैं बड़े बड़े बच्चों को अपने पेट पर लाद कर कभी कभी मैडम ताकत से ज़्यादा उनका जो हौसला है वही उनकी ताकत बढ़ाती है। और बच्चों ने बहुत ही सुंदर तरीके से ये प्रतियोगिता संपन्न की। ये सूचना है सभी अभिभावकों के लिए कृपया आप जो है विद्यालय की इमारत से ना जाए और मंच के पीछे जो अभिभावक खड़े हैं उनसे अनुरोध है कि आपके बैठने की व्यवस्था हमने की है कृपया आप अपने आसन पर विराजमान हो जाइए और खेलों का पूरा लुत्फ उठाइए। मंच के पीछे जितने भी अभिभावक खड़े हैं और विद्यालय की इमारत में जो अभिभावक जा आ रहे हैं उनसे अनुरोध है कि कृपया अपने आसन पर विराजमान हो जाइए और खेलों का पूरा लुत्फ उठाइए। डिसिप्लिन कमेटी के जो मेंबर्स हैं मेरा उनसे ये अनुरोध है कि वे कृपया एक बार अंदर बिल्डिंग में जाएं और जो भी बच्चे वहां पर हैं उन्हें कृपया बाहर लेकर आएं। कोई भी बच्चे को अंदर बिल्डिंग में जाने की इजाजत नहीं है। मैं डिसिप्लिन कमेटी के मेल और फीमेल टीचर्स जो मेंबर्स हैं उनसे ये रिक्वेस्ट है मेरी कि वे कृपया एक बार बिल्डिंग के अंदर जाएं जहाँ पे एक विशेष सदन के बच्चे शिवाजी सदन के बच्चे बहुत अधिक मात्रा में है बिल्डिंग के अंदर। शिवाजी सदन के जो सदनाध्यक्ष हैं और जो अन्य सदस्य हैं उनसे ये निवेदन है कि आप अपने बच्चों को पंडाल में ही बैठा के रखें उनको यहाँ से मूव करने नहीं दें। जी हाँ और थोड़ा ध्यान रखिए कि आप जो है पूरी प्रतियोगिता होने तक हमारे इस खेल दिवस के साक्षी बनिए। बीच में आप अपने बच्चों को लेकर घर न जाएं, बच्चों को भी खेल दिवस का पूरा लुत्फ उठाने दें। मैं पुनः एक बार अनुरोध करता हूं कि मंच के पीछे जो छात्र और अभिभावक खड़े हैं कृपया आप अपने अपने स्थान पर विराजमान हो जाइए और खेल का पूरा लुत्फ उठाइए। और जितने भी खिलाड़ी यहाँ पर खड़े दिखाई दे रहे हैं उनसे अनुरोध है कि आपकी बैठने की व्यवस्था की है आप कृपया अपने अपने स्थान पर बैठिए। और यहाँ पे मंच के सामने छोटे बच्चे आप देख पा रहे हैं एक टांग पर कितनी देर तक उसको संभाल के रह सकते हैं। डिसिप्लिन कमेटी के जो मेंबर हैं वह तुरंत बिल्डिंग में जाकर सभी गेट लॉक करें ताकि कोई भी छात्र बिल्डिंग में न जाए। इसकी सूचना सभी को दी गई है। अनुशासन समिति के जो सदस्य हैं कृपया ध्यान दें बच्चे बहुत ही सुंदर तरीके से एक पांव पर अपना बैलेंस रखते हुए जो प्रदर्शन कर रहे हैं बहुत ही सुंदर। आखिर तक शिवाजी और रमन और टिका हुआ है हम देख पा रहे हैं कि सरकार उन्हें किस तरह प्रोत्साहित कर रहे हैं। जी जो खिलाड़ी खेल प्रतियोगिता से बाहर हो गए वो उनको प्रोत्साहन दे रहे हैं और बड़े ही सुंदर तरीके से यहाँ देख पा रहे हैं कि हम इस प्रतियोगिता का नेक्स्ट कॉल फॉर अंडर 14 गर्ल्स
रिले रेस एट फर्स्ट शिफ्ट. द फर्स्ट कॉल फॉर अंडर 14 गर्ल्स 4x200 रिले रेस. द पार्टिसिपेंट्स प्लीज रीच नियर द ट्रैक. अंडर 14 गर्ल्स 4x200 रिले. नन्हे मुन्ने बच्चों द्वारा एक टांग पर अधिकतम समय तक खड़े होने की प्रतियोगिता हमने देखी और बड़े उत्साह के साथ एक नई बात इसमें देखने के लिए मिली कि दो छात्र इसमें हार कर प्रतियोगिता से बाहर हो गए थे. वो छात्र सर्कल के अंदर खड़े छात्रों का उत्साह वर्धन कर रहे थे, तो ये काफी अच्छी बात जिसे हम लोग खेल भावना कहते हैं छात्रों ने इस जगह पर प्रदर्शित की. रिले रेस के लिए अंडर 14 की 14 के खिलाड़ी यहाँ पर उपस्थित है, छात्राएं आ चुकी है. इस दरमियान में पुनः एक बार सभी अभिभावकों से अनुरोध करता हूँ कि सभी प्रतियोगिताओं का लुत्फ उठाइए. आपके बच्चे की प्रतियोगिता खत्म हो गई तो आप उसे लेकर घर के लिए प्रस्थान ना करें. इस स्वर्ण पलों का आप साक्षीदार बनिए, लुत्फ उठाइए खेलों का. और कहीं ना कहीं हमारे अंदर भी एक छोटा मन, बच्चे का मन जो हमारे अंदर है उसको जगाइए. देखिए कि किस प्रकार से हमने भी हमारे समय में इस प्रकार के खेलों में हम लोगों ने अपनी भूमिका निभाई थी. अंडर 14 गर्ल्स शिवाजी सदन से आरोही, प्रतिदिन अभाने, गार्गी, संधी, चमोल सदन से नेहा, वैष्णवी, भक्ति और अश्लेषा, अशोका सदन से वैष्णवी, देवश्री, संस्कृति और संजना, और रमन सदन से अंडर 14 गर्ल्स में भाग ले रही हैं वेदिका, संदीप, नेहा और राधिका. बनकर सर और जो हमारे कोचेस हैं वो इन धावकों को निर्देश दे रहे हैं. ये 4x200 मीटर रिले रेस है अंडर 14 की. मंच के बाएं तरफ जो छात्र खड़े हैं कृपया बैठ जाइए, बैठकर खेल का आनंद उठाइए. बेटे ट्रैक से दूर रहिए, आपको ट्रैक खाली करनी है क्योंकि यहाँ पर अभी रिले रेस की जो धाविकाएं हैं वे यहाँ पर आएंगी. मैं सभी शिक्षक साथियों से अनुरोध करती हूँ कि वे कृपया अनुशासन बनाए रखने में, छात्र छात्राओं को अपने नियत स्थान पर बैठने में मदद करें. कोई भी बच्चा पेंडोल के बाहर या इधर उधर ना भटके. थोड़ी ही देर में हमारी 4x100 अंडर 14 जाए एक जगह बैठकर अगर हम देखेंगे तभी हमें हमारे
दिन का आनंद हम उठा पाएंगे और तभी अविलंब हमारी अन्य प्रतियोगिताएं शुरू हो पाएंगी। मंच के बाएं तरफ जो छात्र खड़े हैं कृपया बैठ जाइए। बक्सर सर रेडी, चलिए जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए। और ये इशारा और ये सभी रेलवे रेस की छात्राएं दौड़ पड़ी है। रमन सदन की छात्रा आगे बढ़ती हुई जी उसके पीछे अशोका सदन पर ही रहना है। अब देख
देख पा रहे हैं कि अगली प्रतियोगिता के लिए छात्र साथी मैदान पर तैयार हो चुके हैं और ये इशारे का इंतजार कर रहे हैं। और तैयार पर है सभी खिलाड़ी। अब देख पा रहे हैं कि सबसे आगे जो है अभी रमन सर है। लड़कों से ज्यादा मेडल जीत रही है लड़कियां, खेल में भी अपने हुनर को आजमा रही है लड़कियां। बहुत ही सुंदर तरीके से कोई दो राय नहीं है, लड़कियां हमेशा आगे ही रहती हैं। बहुत ही सुंदर मैडम, मैंने सही कहा है कि बोए जाते हैं बेटे, उग जाती है बेटियां। बोए जाते हैं बेटे, उग जाती है बेटियां, गिर जाते हैं बेटे, खड़ी हो जाती है बेटियां। Now next call for under 14, 14, 200 ribbon reveal for the boys. All the participants, please assemble near the track. The next call for 4x200 relay race under 14 boys. And the participants are Lakshmi Kant, Pratyush, Raj Sunade and Amosh from Shivaji House. From Tagore House, Siddhar, Prajwal, Aditya and Abhijit. From Ashoka's house, Prithvi Raj, Mayur, Rohan and Rohit. And from Raman house, the participants 14 boys are Rohit Gode, Karan, Ayush and Uday. This is the last call for under 14, 4x200 relay race of the boys. खिलाड़ी मैदान पर थोड़ा जल्दी आ जाए। Thank you.
अपने साथी से बैटल लेकर और आगे बढ़ना होता है। खिलाड़ी मैदान पर तैयार हो चुके हैं और अभी दर्शक करके कार्य का इंतजार कर रहे हैं। ध्यान रखें कि ट्रैक के आसपास जो धावक हैं उनके अतिरिक्त कोई भी बच्चा न रहे। ट्रैक खाली होने चाहिए और यह खेल शुरू हो चुका है। सबसे आगे अभी जो है रोहन शर्मा का खिलाड़ी है और उसके पीछे and
से कैरी कर लेते हैं तो दौड़ का 50% हिस्सा वहीं पर गीत में बदल जाता है। और आपको पोजीशन बताई गई, आप अपना एक पैर आगे की तरफ बढ़ाइए और हाथ पीछे की तरफ रखिए। आप लोग दोनों हाथों से लेना बैठने से कोई जरूरी नहीं है, आप पिछले हाथ से बैठ लीजिए, आगे आपका एक कदम आगे है जिसको आगे बढ़ाइए। उसके साथ आपको हेलो हाय करने की कोई जरूरत नहीं है, जल्दी दे या कुछ बोलने की जरूरत नहीं है, फौरन लीजिए और आगे बढ़िए। जो बच्चा दौड़ते हुए आ रहा है और सामने तो के लिए उसको भी धीरे धीरे उसका मूवमेंट शुरू कर देना चाहिए। जी हाँ, और रेस खत्म होने के बाद में बच्चे आप लोग थोड़ा देर रहिए। आप लोगों ने पढ़ा है इनर्शिया के बारे में, आप लोग जानते हैं, एकदम आप रुकिए मत, थोड़ा कदम तक आप दौड़ते रहिए और अपनी रेस कंप्लीट होने के बाद भी थोड़े कदम आपको बढ़ाने पड़ेंगे, दौड़ते रहना पड़ेगा। शरीर को गर्म, जब तक वो गर्म है तब तक हलचल बनाए रखिए और धीरे धीरे अपने शरीर को ठंडा होने तक अपने आप को थोड़ा सा बैठने से बचा कर रखिएगा। इससे पहले कि ये हमारी दौड़ आरंभ हो, मैं एलएसटीएसी के जितने भी छात्र और छात्राएं हैं उनसे अनुरोध करती हूँ कि वे कृपया अपने अपने सदन में से अभी मैदान में ही इस पेड़ के नीचे हमारे मंच के बाई ओर जो पेड़ है वहाँ पर एकत्रित हो जाएंगे ज्योति मैडम के पास। मैं पुनः सभी सदन के प्रमुखों से अनुरोध करता हूँ कि अपने अपने सदन के पैनल के पास ही रहिए और किसी भी छात्र को जाने की अनुमति मत दीजिए। जब तक पूरी प्रतियोगिताएं खत्म नहीं होती है तब तक कोई भी छात्र विद्यालय के प्रांगण को नहीं छोड़ेगा। अनुरोध है, क्या समय आपने दिया है, थोड़ा और रुके, पूरे प्रतियोगिताओं का लुत्फ उठाए। रिले रेस अंडर 19 गर्ल्स, अंडर 19 की छात्राएं, यह दौड़ प्रारंभ हो चुकी है। जैसे ही इशारा हुआ है हम देख रहे हैं कि छात्राएं बड़ी तेजी से दौड़ रही है और रमन सदन के शिवाजी
पा रहे हैं कि टेबल सदन के मास्टर वहां पर आकर खड़े हो गए और इसी का प्रभाव है। बचपन सर से आग्रह है कि तुरंत दूसरी प्रतियोगिता के लिए छात्रों को टैब पर खड़ा कीजिए और सभी खिलाड़ियों का अभिनंदन करते हुए हम अगली प्रतियोगिता हमारी इच्छा होती है कि हमें एक और फिर
और सही में अभी जो छात्राओं ने जो प्रदर्शन किया बहुत ही सुंदर तरीके से आप कदम से कदम मिलाते हुए क्योंकि छोटा सा पीछे देखना पीछे मंदिर पर दूसरी चीज आप लोग जब दौड़ रहे हैं तो अपने कदम थोड़ी समय तक के फिनिशिंग पॉइंट के बाद भी थोड़े समय तक दौड़ते रहिए सुरक्षित बैठिए अपने शरीर को जो अंडर 17 और अंडर 19 के जो बच्चे दौड़ रहे हैं ये इनर्शिया बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि थोड़े समय तक एकदम आप अगर स्पीड में आ रहे हैं और अपने बॉडी को स्टॉप कर देंगे तो आप पक्का गिरेंगे क्योंकि बॉडी आपकी अभी भी आगे बढ़ना चाह रही है इसलिए अपनी दौड़ जो है पूरी करने के बाद भी थोड़े समय तक आप दौड़ते रहिए पक्का तौर से अनुरोध है कि जिन खिलाड़ियों की आवश्यकता है उन्हीं को मैदान पर रोकिए और यहाँ पर मेरे पाए तो मैं छह मानी बच्चे अनुरोध है कि ट्रैक से दूर रहे और वहां जो शिक्षक सर खड़े हैं मैं सभी साथियों से अनुरोध करती हूँ कि वे उनकी ड्यूटी वहाँ हो या ना हो लेकिन आप अगर देख रहे हैं कि वहाँ पे छात्र अनुशासित नहीं है तो कृपया वहाँ पर उनको नियंत्रित करने का कष्ट हो सभी साथियों से अनुरोध है कि वे इन छात्र छात्राओं को नियंत्रित करें ट्रैक पर कोई बच्चा नहीं है बेटा हम जानते हैं उसका उत्साह लेकिन उत्साह में रह के हमें अपना ध्यान जो है वो भूल जाना है हमें अपना नियम जो है वो पालन करना है अपनी जो सीमाएं हैं उनमें रहकर हमें अपना जो हर्ष है उसको व्यक्त करना है विकास सर विकास सर विकास सर कृपया बच्चों को बात पीछे ले जाइए विकास सर बच्चों को थोड़ा पीछे लगा दीजिए और ये 12 × 200 अंडर 19 बॉय जिंगल एज चैंपियनशिप की शुरू हो रही है सबसे आगे राहुल मोहन का गाड़ी रमन और टैगोर कदम से कदम मिलाते हुए रमन और टैगोर सबसे आगे निकल रहे हैं टैगोर शिवाजी और रमन
जीवन हाउस के हाउस
फर्स्ट मास्टर से अनुरोध है कि कृपया माइक के पास आए। फर्स्ट चीफ अशोका हाउस के मास्टर से हाउस मास्टर से अनुरोध है कि कृपया माइक। अनिल स्वागत सर। तालियां बजती आनी चाहिए। अभिभावक जो है वो कॉल कर रहे हैं, आपके तालियां लेकिन फिर वो नहीं हो पाया। आपको मुझे पता था आप नहीं लहरा पाए। थोड़ी सी चूक हुई। बहुत बढ़िया। अभिभावक अपने हुनर को प्रदर्शित करते हुए बड़े ही सुंदर तरीके से बॉल को गोल के अंदर पहुंचाने का काम अभिभावक यहाँ पर कर रहे हैं और यह बहुत ही जोरदार गोल पहुंच रहे हैं। गोल के ऊपर से निकल रही है, पीछे भी एक बड़ा गोल है। वो शायद उनकी नजर उस गोल पर पड़ रही है। और इसीलिए फिर बड़े गोल की तरफ उनका ध्यान था पूरा। सुंदर तरीके से अभिभावक जो है गोल में गेंद पहुंचाने का प्रयास करते हुए और जिनके लिए अभिभावक गोल में गेंद पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं फिलहाल उनको विशेष बधाई और आपकी तालियां बजती रहनी चाहिए क्योंकि आपके अभिभावक मैदान पर अपने हुनर को प्रदर्शित कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद अभिभावकों का। और अब मैदान में देश की बेटियां कुछ पूछा था। सदन और शिवाजी सदन के छात्र हैं वे बैठ जाए। टैगोर सदन और शिवाजी सदन
अनिल यादव सर। कारों के बिना मैडम
खाली रोना नहीं होता, अगर खेल में तालियां नहीं है तो उस खेल में मजा नहीं आता। बिल्कुल अनुरोध है कि तालियों के साथ अपने बेटे तालियां रुकनी नहीं चाहिए, विशेष रूप से अपनी इन माताओं के लिए जो आपके लिए सुबह से लगी रहती है। बेटा आप उनके लिए तालियां बजा सकते हैं, जोर से तालियां बजनी चाहिए, तालियां रुकनी नहीं चाहिए। बेटा आप उस मेहनत की ओर ध्यान दीजिए, जो मेहनत आपकी माताएं आपके लिए सुबह से सुबह 5 बजे उठ के आपके लिए इतनी मेहनत। और
Thank you.
बैडमिंटन के आदित्य और साईराज, आप लोगों को अब शेयर करना है अपना ये विक्ट्री स्टैंड। दो बच्चे ये कैरिंग का पार्टनर, एक आगे खड़ा हो जाए और एक मंच पे विक्ट्री स्टैंड के पीछे हो जाए। जो बच्चा अपने साथी को उठाए था वो ऊपर रहे और जो सवार था वो आगे नीचे खड़ा रहे। आदित्य और साईराज जगोर सदन के प्रथम स्थान पर, द्वितीय स्थान पर ये साईराज। साईराज अपने हाउस ड्रेस में नहीं है इसलिए समझ में नहीं आ पा रहा है, अगली बार उम्मीद है कि वो अपने हाउस ड्रेस में आएंगे। द्वितीय स्थान पर अशोक सदन के यश गोड़े, यश और पीयूष। विजयी छात्रों को पदक पहनाया।
बताते हुए भरत और साई शिवाजी को बहुत बहुत बधाई। द्वितीय स्थान पर अशोक चरण था जिसके हर्षल ये पुराहट आप लोगों की बहुत दिन की है। बच्चे थोड़ा तालियों के साथ इनका मनोबल और बढ़ाइए ताकि ये अगले स्पोर्ट्स मीट में और अच्छा प्रदर्शन करें। बहुत बहुत बधाई देना आप लोगों को। तृतीय स्थान पर रमन सदन जिसमें धनंजय और सार्थक आप लोगों ने अपने पार्टनर्स को बहुत अच्छे से कैरी किया। इसी तरह से जिंदगी का आगे बोझ भी हंसते हंसते पूरा कीजिए। यहाँ साइक्लिस्ट
फर्स्ट क्लास के बॉयज को सेकेंड शिफ्ट के बॉयज में ही जो गोरे में अपने आप को जिन्होंने घुसा कर और फिर दौड़े थे छोटे छोटे से ये बच्चे तीसरी स्थान पर अथर्व अच्छा प्रज्वल एनएससीएसई में भी अपना हुनर दिखा रहे हैं इसलिए वे वहां चले गए ये प्रथम स्थान पर रहे अर्णव रमन हाउस के अर्णव बेटे छोटे से बच्चे के लिए जोरदार तालियां रमन हाउस आप लोग सुन रहे हो आपके हाउस का बच्चा फर्स्ट आया है सेकेंड पोजीशन पे प्रज्वल है जो कि अशोका सदन से था बेटे अभी रुको अभी ये कुछ लम्हे कुछ पल आपकी अभी बाकी है बेटा यहाँ पे एंजॉय करने के लिए और तृतीय स्थान पर अथर्व गोपाल शिंदे छोटे छोटे ना समझ बच्चे क्योंकि यही छोटी हरकतें जो जीत लेती है बहुत बहुत बधाई बेटे आप लोगों को आप ऐसे ही हमेशा आगे सभी अभियान को अनुरोध है कि वह पुरस्कार संपन्न होने तैयार होंगे अपने बच्चों के साथ में न रखा जाए अनुशासन समिति के जो सदस्य हैं उनसे विनती है कि किसी भी छात्रों को मैदान के बाहर का अधिकार होना चाहिए फोर इंटू हंड्रेड ब्रिगेडियर्स बॉयज सिक्स टू एट शिफ्ट वन जयगोर सदन के आदित्य अभिजी सिद्धार्थ और प्रज्वल आप जो प्रथम पोजिशन का जो बॉक्स उसके पीछे खड़े रहेंगे आदित्य अभिजी सिद्धार्थ प्रज्वल द्वितीय स्थान पर थे रमन सदन के करण आयुष हृदय और रोहित तृतीय स्थान पर अशोक सदन के पृथ्वीराज मनोज रोहन और रोहित छठी सर्वी है बहुत बहुत बधाई
भी एनएससीएसटी के एग्जाम के लिए गई हुई है। आरोही के पास इन चारों के प्रमाण पत्र। द्वितीय स्थान पर टैगोर सदन की अश्लेषा नेहा नेहा वैष्णवी और भक्ति नेहा वैष्णवी और भक्ति। बहुत बहुत बधाई चारों के प्रमाण पत्र भक्ति को देते हुए। तृतीय स्थान पर बेटे अभी तृतीय दल के बच्चे जो स्थान पर रहे हैं उनको भी अपनी जीत का उत्साह बढ़ाने दीजिए। वैष्णवी धनश्री संस्कृति धनश्री आठवीं दल की छात्रा चारों अपने साथियों का प्रमाण पत्र स्वीकार करते हुए बहुत बहुत बधाई। Shift 2, 4 into 100 relay race girls, 6 to 8. Pratham Sthan, Shivaji Sadam. Dvitiya Sthan, Pratha Raman Sadam. And Tritiya Par Tagore. Yeah.
अपने सदन की ओर से आकाश परख कक्षा 12वीं विज्ञान के छात्र हर्ष सविनय कक्षा 11वीं विज्ञान के छात्र और हर्ष कक्षा 12वीं विज्ञान के छात्र तृतीय स्थान पर इन्होंने अशोका कलम के नाम को रोशन किया है। बहुत बहुत बधाई। मुस्कुराइए, एक फोटो खींचिए। जी हाँ, ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कजाकिस्तान में होने वाली प्रतिस्पर्धा
स्थान पर रमन सदन की लेकर श्वेता अलविरा और सबूरा सबूरा अपने साथियों का प्रमाण पत्र कार्यालय से काम करते हुए रमन सदन बेटा आप लोग तालियां नहीं बजा रहे आपको खुशी नहीं हुई खड़े हो सकते हैं तो आप खड़े हो जाए। जोरदार तालियों से अपने
किया था, चाय या कॉफी के साथ अपने इन खूबसूरत लम्हों में कुछ चुस्कियों के साथ Yeah.
आयोजन किया जा रहा है। बहुत बहुत अभिनंदन अब बारी है सेकेंड शिफ्ट के विनर या चैंपियन हाउस की। तो चैंपियन हाउस है टिकट वन, टिकट टू, टिकट थ्री रोमन हाउस। सोनम वर्मा मैडम और उनकी टीम को बहुत बहुत बधाई। धन्यवाद।
की है. There was a backbone, there was a pillar behind the successful completion of this event who made this annual sports day successful. Congratulations to all the team members. सभी टीम मेंबर को बहुत-बहुत बधाई. यहाँ पर इस सेरेमनी को अंजाम
वार्षिक खेलकूद समारोह मनाने के लिए इस सेरेमनी में आप सबका अनुशासन अपेक्षित है। Thank you.